फैक्ट 1, हाथी के सूंड में एक भी हड्डी नहीं होती। फैक्ट 2, पक्षियों की हड्डियों का कुल वजन उनके पंखों के कुल वजन से भी कम होता है। फैक्ट 3, गिरगिट एक ही समय में अपनी दोनों आंखों को अलग अलग दिशाओं में घुमा सकता है। फैक्ट 4, तोते की तरह कौवे भी जीव जंतुओं की आवाज़ें निकाल सकते हैं, इंसान की भी। फैक्ट 5, वुड बैंकर अपनी चोंच की मार से इंसान को बेहोश कर सकते हैं। फैक्ट 6, एलिकन नाम के तोते का दिमाग इतना तेज था कि वह 13 आकार और 7 रंगों को पहचान सकता था। फैक्ट 7, गोरिल्ला अपने पैरों पर सीधा खड़ा हो सकता है। फैक्ट 8, 2007 में ईरान ने 14 गिलहरियों को जासूसी के मामले में गिरफ्तार किया था।